राजस्थान के ग्राम पंचायत विंडा के ठिकरिया व्यूपुरा गांव से सरकारी स्कूल की खस्ता हालत की तस्वीर सामने आई है। बताते हैं सरकारी स्कूल के कक्षा कक्ष, बरामदा और कार्यालय की छतें बारिश में टपक रही है। बरसात के दौरान दीवारों में सीलन भी भर जाती है और जगह जगह दरारें भी पड़ चुकी हैं, जिससे बच्चों को पढ़ाई के दौरान भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। स्थानीय लोगों का कहना है कि इस जर्जर हालत की सूचना 3 बार शिक्षा मंत्री, स्थानीय विधायक और पंचायत के सरपंच को दी जा चुकी है, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। ग्रामीणों ने कहा कि हाल ही में कई हादसों में बच्चों की जान चली गई है, फिर भी सरकार चुप है। लोगों की मांग है कि सरकार संवेदनशीलता दिखाते हुए इन स्कूलों की मरम्मत का जिम्मा तुरंत लें और जल्द से जल्द इन्हें सुरक्षित बनवाएं, ताकि बच्चों की जान पर मंडराता हुआ खतरा टल सके।